कि नहाने जाने से पहले अगर आप कोई एक्सरसाइज करते हैं तो आपका शरीर वार्म अप हो जाता है और उसके बाद अगर तुरंत आप नहाते हैं तो आप बीमार पड़ सकते हैं। ये वार्म अप एक्सरसाइज नहीं है, ये फेफड़ों को खोलने के लिए एक्सरसाइज है, जिससे कि आपके फेफड़े खुल जाएं अच्छे से। और आपने थोड़ा सा बॉडी को खींच लिया, इस तरह से स्ट्रेचिंग कर लिया आपने, तो आपके फेफड़ों के अंदर जो कंजक्शन था, चेस्ट में बलगम जमा था, वो अपने आप खुलना शुरू हो जाता है। आप हमें कौन सा प्राणायाम बताना चाहेंगी जो कि फेफड़ों को मजबूत करने के लिए बहुत जरूरी है? ये अभ्यंतर कुंभक करके आप बैठ जाते हैं, थोड़ी देर आपको खांसी नहीं आती है, समझिए आपके फेफड़े मजबूत हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। गले तक श्वास भरें, रोकें, छोड़ दें। तो इस तरह से आप ब्रीदिंग करेंगे तो आपके फेफड़े मजबूत हो जाएंगे धीरे धीरे। नमस्कार, D5 चैनल हिंदी देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूं। आज एक बार फिर हम जुड़े हुए हैं डॉक्टर विजाता आर्य जी से, जो कि योग गुरु भी हैं। डॉक्टर विजाता आर्य, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस प्रोग्राम में। नमस्ते वंदना जी। आज हम बात करेंगे कि इस दौर में अपने फेफड़ों को मजबूत रखने के लिए कौन से योगासन, प्राणायाम वगैरह हम कर सकते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी दीजिएगा। वंदना जी, सर्दियां आ गई हैं और जिनको दमा रहता है, कफ रहता है, बहुत ज्यादा चेस्ट कंजक्शन रहते हैं, फेफड़े वीक हो चुके हैं और सांस लेने की कठिनाई जिनको होती है, किसी भी रोग के अंदर हो, खांसी, जुकाम, दमा, ब्रोंकाइटिस, साइनोसाइटिस, नजला, जुकाम, इंक्लूडिंग कोविड-19, ये सारी प्रॉब्लम्स को ठीक करते हैं। और ज्यादा नहीं बताना है क्योंकि ज्यादा सिलेबस लोग कर नहीं पाते हैं, सिर्फ कुछ मूवमेंट है आपको खड़े होकर के करनी है। बल्कि एक सजेशन मैं आपको देना चाहूंगी, जब आप बाथरूम में होते हैं और नहा करके कपड़े पहनने से पहले या कपड़े पहनने के बाद आप इन एक्सरसाइज को वहीं खड़े खड़े कर लीजिए, बाथरूम के अंदर ही कर लीजिए। आप नहाने के लिए तैयार हैं, पहले कर लीजिए, नहाने के बाद कर लीजिए और उसके बाद थोड़ा सा बाहर निकल करके प्राणायाम कर लीजिए। ज्यादा एक्सरसाइज नहीं है और बहुत ही सिंपल है, हर व्यक्ति कर सकता है। हमारा जो थोरैक्स पोर्शन होता है, इस थोरैक्स पोर्शन को एक्टिवेट करने के लिए हमें कुछ एक्सरसाइज करनी होगी। श्वास भरते हुए धीरे धीरे हाथ को ऊपर लेकर के जाएंगे। इनहेल, धीरे धीरे नीचे जाएंगे। एक्सहेल, धीरे धीरे श्वास को बाहर निकालेंगे। हाथ को कोशिश करें घुटने के नीचे तक पहुंचा दें। हाथ बिल्कुल सीधा रहे, गर्दन कम रहे। धीरे धीरे फिर श्वास भरते हुए वापस आ जाए। इसी को दूसरे हाथ से करेंगे। श्वास भरते हुए हाथ ऊपर, श्वास निकालते हुए धीरे धीरे नीचे। जब हम साइड में गए तो साइड से रिब्स हमारी होती है, साइड से जो फेफड़े हैं वो एक्टिवेट हो गए। आप धीरे धीरे हाथों को साइड में फैला लेंगे। पैरों को मिला करके नहीं रखना, हल्का सा गैप दे देना। पहले वाले आसन में भी जो लोग बैलेंस नहीं बना सके, संतुलन नहीं बने, तो वो पैरों में गैप दे दें। श्वास को अंदर भरेंगे और धीरे धीरे पीछे ट्विस्ट करते हुए श्वास को खाली करेंगे। श्वास लेते हुए धीरे धीरे वापस, फिर श्वास अंदर भरेंगे, निकालते हुए वापस। प्रत्येक एक्सरसाइज को 3-3 बार दोनों तरफ से करें। अब दोनों हाथों को कमर पे रखेंगे, श्वास अंदर पूरा भरेंगे और श्वास खाली करते हुए धीरे धीरे पीछे जाएंगे। जितना आप जा सकते हैं उतना जाएंगे। चक्कर आए उससे पहले आप वापस आ जाएं। ज्यादा पीछे जाने से कई बार सिर में चक्कर फील होता है, लेकिन उससे पहले ही आपको वापस आना है। अब श्वास निकालते हुए धीरे धीरे हाथों को ऊपर लेकर के जाएंगे। श्वास निकालते हुए धीरे धीरे आगे झुकें, भरते हुए ऊपर और निकालते हुए आगे। कोशिश ये करें आपके हाथ पैरों के साथ टच हो जाए, गर्दन नीचे उतारें। जिनकी बैक में फ्लेक्सिबिलिटी है वो आगे झुक जाए और कमर दर्द है, स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम है, वो आगे झुकना अवॉइड करें।
धीरे धीरे श्वास भरते हुए फिर से वापस आ जाए। जब आप आगे पीछे साइड ट्विस्टिंग हो गई और आपकी लेफ्ट एंड राइट हो गई, तो आपके पूरे के पूरे फेफड़े अपने आप एक्टिवेट हो जाते हैं, अपने आप ही वो स्ट्रांग बन जाते हैं। डॉक्टर विजाता, अभी आपने बताया कि नहाने जाने से पहले एक्सरसाइज कर सकते हैं, जो आपने अभी बताई आसन वो कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि नहाने जाने से पहले अगर आप कोई एक्सरसाइज करते हैं तो आपका शरीर वार्म अप हो जाता है और उसके बाद अगर तुरंत आप नहाते हैं तो आप बीमार पड़ सकते हैं। इसमें कितनी सच्चाई है? ये वार्म अप एक्सरसाइज नहीं है, ये फेफड़ों को खोलने के लिए एक्सरसाइज है, जिससे कि आपके फेफड़े खुल जाएं अच्छे से। और जब हम वार्म अप करते हैं तो इन्हीं एक्सरसाइज को नहाने के बाद थोड़ा फास्ट करते हैं और ज्यादा समय तक करते हैं। मान लीजिए आप बाथरूम के अंदर गए नहाने के लिए और आपने थोड़ा सा बॉडी को खींच लिया, इस तरह से स्ट्रेचिंग कर लिया आपने, तो आपके फेफड़ों के अंदर जो कंजक्शन था, चेस्ट में बलगम जमा था, वो अपने आप खुलना शुरू हो जाता है। इसलिए कोशिश ये करें, जो बुजुर्ग लोग हैं वो तो गर्म पानी से या ताजा पानी से नहा सकते हैं, लेकिन जो जवान हैं, बच्चे हैं, वो हमेशा नॉर्मल पानी से नहाएं। ज्यादा ठंडा भी ना हो और ज्यादा गर्म भी ना हो, नॉर्मल ताजा पानी से वो नहाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने ये एक्सरसाइज कर ली, चारों तरफ घूम करके अपने फेफड़ों को एक्टिवेट कर लिया, तो आपके बॉडी के अंदर वार्म अप तो नहीं होगा, लेकिन ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो जाएगा आपका। आपका जो चेस्ट की क्लींजिंग है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। और इसको जब आप प्रयोग करेंगे तो खुद ही जानेंगे कि वास्तव में जब आप साइड ट्विस्टिंग करते हैं, आगे पीछे झुक लेते हैं, उसके बाद स्नान से पहले भी किया जा सकता है, स्नान के बाद भी किया जा सकता है, लेकिन बाथरूम में करने के इसके विशेष लाभ होते हैं तुरंत नहाने से पहले या नहाने के बाद। इसके बाद आप हमें कौन सा प्राणायाम बताना चाहेंगी जो कि फेफड़ों को मजबूत करने के लिए बहुत जरूरी है? सबसे पहले डीप ब्रीदिंग करना है, लंबा गहरा श्वास लेना है, छोड़ना है। ये पहले भी मैंने बताया था, भस्त्रिका प्राणायाम करना है। डीप ब्रीदिंग, श्वास भरना है 2.5 सेकंड में और 2.5 सेकंड में छोड़ना है। लंबा गहरा श्वास। आज हम 3 तरह की ब्रीदिंग सीखेंगे अपने फेफड़ों को, अपने लंग्स को मजबूत करने के लिए। पहली ब्रीदिंग है एब्डोमिनल ब्रीद, जिसमें हम पेट के अंदर श्वास भरेंगे और छोड़ेंगे, होल्ड नहीं करना है। लंबा श्वास पहले छाती में जाती है, छाती फूलती है, फिर धीरे धीरे पेट फूल जाता है। पेट फूलने के बाद धीरे धीरे चेस्ट खाली होती है और पेट भी खाली हो जाता है। आप मुझे देखिए श्वास भरते हुए। एक बार फिर करेंगे। जब पेट में श्वास भरा था तो मेरा हाथ इतनी ऊपर था और यहाँ तक मेरा पेट फूल गया था। जब श्वास को खाली किया तो मेरा पेट पूरा अंदर चला गया। एब्डोमिनल ब्रीथ, पेट के अंदर श्वास को भरना। दूसरी श्वास है चेस्ट ब्रीदिंग, श्वास को चेस्ट में भरना है और फिर बाहर निकाल देना है। श्वास धीरे धीरे चेस्ट में भरेंगे, थोरैक्स ब्रीदिंग बोलते हैं इसको। प्राणायाम के अंदर 3 तरह की श्वास होती है, रेचक, पूरक और कुंभक। रेचक श्वास को बाहर निकालना, पूरक श्वास को भीतर भरना और कुंभक श्वास को वहीं पे होल्ड करना, स्टिल कर देना। जब हमने श्वास को भीतर भरा तो आभ्यंतर कुंभक किया हमने। श्वास को भीतर भर के थोड़ी देर होल्ड किया, गर्दन को नीचे दबा करके रोक लिया, ये आभ्यंतर कुंभक है। जब हमने आभ्यंतर कुंभक किया, हमारे फेफड़े के अंदर 4 चैम्बर होते हैं और इसमें से जो ऊपर वाला चैम्बर होता है, इसी का यूज करते हैं हम श्वास को लेने और छोड़ने के लिए। बाकी भीतर वाले चैम्बर का यूज ही नहीं होता है। जब हम डीप ब्रीदिंग करते हैं और श्वास को भीतर रोक लेते हैं, छाती के भीतर श्वास को भर करके हमने रोक लिया फेफड़ों के अंदर, तो जो श्वास थी उसने पूरे के पूरे, जहां पर भी ब्लॉकेज आ गई है, जहां पर भी प्रॉब्लम आ गई है,
एल्ब्यूलाई और इंटरकोस्टल मसल्स को धीरे धीरे वो एक्टिवेट कर देता है। हमारी यहाँ पे रिब्स होती हैं और रिब्स हमारी इस तरह से होती हैं जैसे मेरी उंगलियां हैं। जब हमने श्वास को अंदर भरा तो ये इस तरह से चौड़ जाती हैं और जब श्वास को बाहर निकाला तो रिब्स धीरे धीरे इस तरह से हो जाती हैं। तो आपने क्या किया, रिब्स के अंदर मसल्स की एक्सरसाइज की और भीतर फेफड़ों को एक्टिवेट कर दिया, वहां पर श्वास को पूरा पहुंचा दिया। जब श्वास थोड़ी देर चेस्ट में भर करके रखेंगे तो वहां जितनी ऑक्सीजन की कमी हो गई थी वो धीरे धीरे पूरी होनी शुरू हो जाएगी। ये इतनी कमाल की प्रक्रिया है जो मैंने आपको बताई है, चेस्ट ब्रीदिंग, थॉरैक्स ब्रीदिंग, एब्डोमिनल ब्रीदिंग, और तीसरी ब्रीदिंग होती है क्लैविकुलर ब्रीथ। ये हम कॉलर बोन बोलते हैं, जो हमारा टी शर्ट की होती है, क्या बोलते हैं उसको, कॉलर कॉलर बोन बोलते हैं उसको, लेकिन योग में उसको क्लैविकुलर ब्रीथ बोलते हैं। जब हम श्वास को पहले छाती के अंदर भरेंगे, छाती के बाद भरने के बाद हम उसको बिल्कुल गले तक भर लेंगे, यहां तक भर लेंगे, उसको क्लैविकुलर ब्रीथ बोलते हैं। देखिए मुझे, पहले श्वास को पेट में भरा, फिर छाती में भरा, फिर गले तक, ये हमारी हंसली पूरी की पूरी फूल जाती है श्वास भरने से। श्वास धीरे धीरे भरेंगे। जितनी देर होल्ड कर पाए आप इजीली, ज्यादा फोर्सफुली नहीं करें, चक्कर आ जाएगा आपको, प्रॉब्लम हो सकती है हाई बीपी वालों को। जितनी देर नॉर्मली रोक सकते हैं, ये 3 ब्रीदिंग आपको आज मैंने बताई, एब्डोमिनल, थॉरैक्स और क्लैविकुलर ब्रीथ। पेट में श्वास भरने को बोलते हैं एब्डोमिनल ब्रीदिंग, चेस्ट में श्वास भरने को थॉरैक्स ब्रीदिंग और गले तक श्वास भरने को बोलते हैं क्लैविकुलर ब्रीथ। तीनों जगह श्वास को भर करके रोक करके बैठ जाना, ज्यादा देर नहीं, बस 1-2 सेकंड लगा लीजिए या 4-5 सेकंड लगा लीजिए, इससे ज्यादा श्वास को रोकना नहीं है। धीरे धीरे जैसे जैसे आपका स्टेमिना बढ़ेगा, अभ्यास बढ़ता जाएगा, तो समय भी आपका बढ़ता चला जाएगा। ये आभ्यंतर कुंभक करके आप बैठ जाते हैं, थोड़ी देर आपको खांसी नहीं आती है, समझिए आपके फेफड़े मजबूत हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन रोकने से जिनको प्रॉब्लम होती है फेफड़ों के अंदर, उनको खांसी आनी शुरू हो जाती है, बलगम निकलना शुरू हो जाता है। इसलिए कोशिश ये कीजिए अपनी अकॉर्डिंग टू स्टेमिना, जितनी आपकी कैपेसिटी है उतना ही करें। इसके बाद एक बार 3 बार लंबे गहरे श्वास नॉर्मल ले लें। अब पूरा नॉर्मल कर लें अपना। अब धीरे धीरे कपाल करें। कपाल भाती का भी एपिसोड मैंने आपको पहले बताया था कि किस तरह से करना है। 10 बार श्वास धीरे धीरे फेंके बाहर की तरफ, 1 सेकंड में 1 बार। 40 बार करेंगे, 10 बार धीरे धीरे और 20 बार तेजी से स्टॉप। कई लोगों ने क्वेश्चन पूछा था कि कपाल भाती में ब्रीदिंग पेट से प्रेशर के साथ करनी है या चेस्ट से आता है। तो इसमें पेट में जाता है। जब हम श्वास श्वास एक्चुअली में जाता तो पेट चेस्ट के अंदर ही है, लेकिन क्या होता है, पेट को हमने फुलाना होता है। जब आप श्वास अंदर भरते हो तो हमारा जो श्वास है वो फेफड़ों में ही जाता है, लेकिन उसके बाद भी हमें ऐसा पता चलता है जैसे पेट हमारा फूल रहा है। देखिए हम कपाल भाती कर रहे हैं, जब श्वास बाहर गया तो पेट अंदर चला जाता है। तो स्टॉक पेट से चल रहा है, चेस्ट से नहीं चल रहा है। इस समय श्वास पेट से स्टॉक चल रहा है हमारा। गति यही होनी चाहिए, 1 सेकंड में 1 बार। 40 बार किया, फिर 40 बार किया, फिर 40 बार किया। एक स्वस्थ व्यक्ति के लिए 120 बार काफी होता है। ज्यादा देर करना हो तो वो आप कपाल भाती वाली वीडियो पूरा देखें, उसके अंदर कपाल भाती करना है, लंबा गहरा श्वास लेते हुए। फिर उसके बाद एक बार और आभ्यंतर कुंभक करना है। जैसे हमने 3 बार ब्रीदिंग कर ली, उसके बाद कपाल भाती कर लिया, अब एक बार आभ्यंतर कुंभक करेंगे। श्वास को भीतर भरेंगे छाती में, चेस्ट ब्रीदिंग, गर्दन को नीचे दबा लें, जालंधर बंद लगा लें।
धीरे से श्वास को छोड़। ये हुआ हमारा आभ्यंतर कुंभक, भीतर भर के श्वास को रोकना। एक बाह्य कुंभक होता है जिसमें श्वास को बाहर निकाल करके रोकते हैं, एक आभ्यंतर कुंभक होता है। आज हमने फेफड़ों को एक्टिवेट करने के लिए, हमारे जो फेफड़े हैं उसके अंदर वायु होती है, और वायु के अंदर कुछ ऐसे छिद्र होते हैं फेफड़ों के अंदर, जैसे आपने मधुमक्खी का छत्ता कभी देखा हो, हमारे फेफड़ों की भी सिचुएशन इसी तरह की होती है, उनकी संरचना ऐसी होती है जैसे मधुमक्खी के छत्ते होते हैं, और उसमें छोटे छोटे होल होते हैं बहुत सारे। धीरे धीरे वहां वायु ना पहुंचने की वजह से वो ब्लॉक होने शुरू हो जाते हैं, जिनको एल्ब्यूलाई बोला जाता है। एल्ब्यूलाई जब हम लंबा गहरा श्वास करते हैं, डीप ब्रीदिंग करते हैं, तो वो एक्टिवेट हो जाते हैं। एक्टिवेट होते होते जब हमने श्वास भीतर भर लिया, मान लीजिए आप डीप ब्रीदिंग कर रहे हैं, लेकिन डीप ब्रीदिंग करते करते वहां श्वास रुकता नहीं है। जब हमने लंबा गहरा श्वास भर लिया तो आधा मिनट के लिए, 1 सेकंड के लिए, 2 सेकंड, 5 सेकंड, जितना आपकी कैपेसिटी हो, जब हमने भर के यहाँ पे श्वास को रोका तो जो ब्लॉक थे हमारे एल्ब्यूलाई उनमें धीरे धीरे वापस से वायु संरचना शुरू हो जाती है, वायु का संचार शुरू हो जाता है, वहां पूरी तरह से वायु पहुंचना शुरू कर देती है। इनको हम वायु कोश बोलते हैं। तो वायु जब भीतर जाएगी, वहां थोड़ी देर रुकेगी, तो वो ब्लॉक वायु कोश धीरे धीरे हमारे खुलने शुरू हो जाते हैं। खड़े होकर के बॉडी को पीछे टर्न करना, अर्ध चक्रासन, आगे झुक करके पाद हस्त आसन करना, हाथ ऊपर उठा करके कोण आसन करना, दोनों हाथों से पैर मिला करके करें। जो समर्थ नहीं है वो पैर हल्का सा खोल करके करें, ज्यादा गैप दे करके नहीं करना कोण आसन को। इसके बाद श्वास को लंबा गहरा भरना, छोड़ना, भस्त्रिका करें। भस्त्रिका करने के बाद एक बार चेस्ट में भरना, फिर एक बार गले तक की बोन तक भरना, क्लेविकुलर ब्रीथिंग। 3 तरह की ब्रीदिंग करना। उसके बाद आभ्यंतर कुंभक करना, श्वास को चेस्ट में भर करके गर्दन को नीचे दबा करके ठोड़ी को कंठकूप के साथ लगा देंगे और थोड़ी देर रोक करके बैठ जाएंगे। जब पता चलेगा कि नहीं रोका जा रहा है तो आप छोड़ दें। इसमें अपनी सामर्थ्य से बढ़ करके कोई भी प्राणायाम नहीं करना। आपसे इजीली जितना रोका जाता है, जितना आसन भी होते हैं, उतना करने। इसको करने के लिए कोई विशेष नियम तो नहीं है, लेकिन सुबह के समय आप इसको करेंगे, ऑक्सीजन लेवल जहाँ पे ज्यादा हो ऐसी जगह पे करेंगे तो इसका लाभ आपको कई गुना ज्यादा हो जाएगा। तो आज फेफड़ों को मजबूत बनाने के लिए, रोग मैंने बताया है, अब सर्दियां आ रही हैं और मेरे पास पेशेंट भी बहुत ज्यादा आ रहे हैं। अस्थमा, कफ, कोल्ड, ब्रीदिंग प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो रही है, साइनस की प्रॉब्लम बढ़ रही है, ब्रोंकाइटिस हो रहा है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। तो यही एक्सरसाइज हम उनको करवाते हैं कि श्वास को आप फेफड़ों में भरें, रोकें थोड़ी देर और छोड़ दें, फिर पेट में भरें, रोकें, छोड़ दें, फिर गले तक श्वास भरें, रोकें, छोड़ दें। तो इस तरह से आप ब्रीदिंग करेंगे तो आपके फेफड़े मजबूत हो जाएंगे धीरे धीरे। और खाने पीने का आपको पता ही है, सारा मैंने बता ही रखा है कि मौसम के फल, सब्जियां, सलाद भरपूर प्रयोग कीजिए, उनसे परहेज नहीं करना आपको। विजेता जी, ये खाली पेट करना है या कुछ खा पी के भी किया जा सकता है? वंदना जी, खाली पेट करेंगे तो लाभ बहुत अच्छा आएगा, कई गुना ज्यादा आएगा। सुबह के समय आपका पेट खाली होता है, इसलिए हमें प्राणायाम का लाभ बहुत ज्यादा मिलता है। शाम को करते हैं, थोड़ा बहुत खाना हमारे पेट में पड़ा होता है, तो इसलिए उस समय इतना ज्यादा लाभ नहीं मिलता। धूल में, धूप निकलने के बाद, पॉल्यूशन के अंदर, गर्मी बढ़ जाने के बाद नहीं, सुबह की ठंडी हवा, अच्छा सुहावना मौसम, चारों तरफ का सुहावना दृश्य, और उस समय आप ऐसे लंबे लंबे श्वास लेंगे, छोड़ेंगे तो आपको लाभ ज्यादा मिलेगा। कई बार सुबह उठ के, कई बार हम भस्त्रिका करते हैं, प्राणायाम करते हैं तो कफ निकलना शुरू हो जाता है, उसको भी बुरा नहीं समझना। कफ निकलेगा बाहर तो इसका मतलब आपके फेफड़े एक्टिवेट हो चुके हैं और कफ को बाहर की तरफ फेंक रहे हैं, आपको खांसी उठेगी। इसके बाद हम षटकर्म की सीरीज शुरू करेंगे, जिसमें षटकर्म सिखाएंगे। षटकर्म के अंदर आपको जलनेति, रबड़नेति, कुंजल क्रिया का अभ्यास घर में बैठ करके आप कैसे कर सकते हैं वो भी पूरा बताएंगे। लेकिन जिनको बलगम ज्यादा बन रही हो उनको कुंजल क्रिया प्रतिदिन करनी चाहिए। जग भर के पानी का पी जाएं जल्दी जल्दी और आगे झुक करके उसको बाहर निकाल दें। इसका प्रैक्टिकल हम करके दिखाएंगे आप किसी दिन। तो कुंजल क्रिया भी करेंगे साथ साथ, और ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते रहेंगे तो लाभ बहुत जल्दी हो जाता है। डॉक्टर विजेता आर्य, आप हमसे जुड़ी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच वंदना जी।
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।